Kathy. Good afternoon and a warm welcome to you all. Firstly, I would like to thank Sister Jayanti to allow me to be part of this beautiful, beautiful prayer. Sukanti Ben and Inda Ben to make it a possibility. Aarti from Kismet TV to broadcast this live. And to all of you joining today for all your support now and always. And finally, my singers from India. Some relations are formed through love and care, respect and a bond that links us to each other, and that bond becomes an attachment. Supriya Joshi, a bond as my daughter, Manish Bhai Soni, Dipti Kotecha. From the bottom of my heart, I thank them that due to the situation in India, they have managed to record the prayers as best as they could from home. My pillars of Shiv Sargam Entertainments, Rashmika Chawda and Nita Pankanya. Once again, we all gather and unite today to send our love, a positive thought with prayers to India, which is so, so much needed at this unprecedented times. Please sing along the prayers as and when you can, as each word and each thought will reach the Almighty to grant us the strength and to rest His hand upon us so we overcome this global crisis. God hears every prayer if it comes from the heart. He knows the desires of our hearts. He understands our deepest longings. Have faith and trust. We will overcome this and we will never be overlooked or forgotten. God will hear our prayers. Let us all join and unite and pray together for Bharat, India. Om Shanti. Welcome to today's program, and I'm sure that we are fully aware of the situation in Bharat right now. I use the word Bharat because that is the original name of our motherland, and that's exactly what it is. It is our motherland, and it is our duty, it is our honor, it is a necessity that when our motherland, when the people of our motherland are going through such turbulent time, then we need to step up. We need to do something for them. And we do it without any consciousness that I have done, totally beyond the consciousness that I am doing something. And so today's program is a program where we all unite. All cultures of Bharat, all countries have their eyes on Bharat. And so it's a time to unite and at the same time send our thoughts of prayer, meditation, good wishes, care, all of these things. This is a priority right now. We have taken from Bharat, and so it is our duty to return to Bharat. And this noble thought or this noble cause, Shiv Sargam Entertainment has had the thought to bring it into practice. And so today
We will share bhajans. We will share our feelings. We will send our feelings to our motherland, to our place where God Himself, where Shiva Himself descends. And so I hope you take maximum benefit from today's program. And this is the least we can do for Bharat. Om Shanti. जब बीमारी आती है तो हम समझते हैं हम बिल्कुल अकेले हैं, परंतु आप अकेले नहीं हैं। ऊपर वाला अवश्य ही आपके साथ है
और हमारे दिल की भावनाओं में भी हम आपको रखा है, ताकि वो भी मदद आपको, जो हम शरीर के परिवार वाले हैं, एक ही विश्व परिवार है, तो हम वो भी शुभ भावनाएं आपके प्रति रखते हैं, ताकि वो भी आपको कुछ मदद दे सके। और हम जानते हैं कि कोई भी जो भी ड्रामा की सीन आती है, सदा के लिए नहीं रह सकती, अवश्य ही बदलेंगी, अवश्य ही ये भी अंधेरा मिट जाएगा और सोजरा अथवा प्रकाश की दुनिया आएंगी। तुमने दिया है संभालोगे तुम, जीवन तुमने
सबको सुन, मति दे भगवान अल्लाह तेरो नाम। ओ सारे जग के के समय सारे विश्व की नज़र भारत के ऊपर है, क्योंकि सारे विश्व भर में यही समाचार है कि भारत की इस समय जो महामारी चल रही है वो इतनी ज़बरदस्त है जो मैं समझती कोई मुश्किल से परिवार बचा होगा जिसका कोई न कोई सदस्य पर इस बात का प्रभाव न पड़ा हो। फ्रॉम माई हार्ट आई एम सेंडिंग गॉड्स love and light to India. We know that India is going through a hard time right now. We must remember that God's with us and we won't be afraid. India is an amazing place, the spiritual motherland for the whole world. India will prevail through these difficult times, and I'm sending all my love and best wishes to all of you, my brothers and sisters there. इस समय पर भगवान हमारे साथ है और हमारी स्नेह भरी शुभकामनाएं भी आपके साथ है। Why do people love Bharat so much? It's because of your natural beauty, your generosity, your resilience, your creativity, and most of all, your deep spirituality. And it's these things that are going to help you through. Om Shanti. Let me focus on the eternal being that I am, the point of light shining with God's light and love. And in this awareness of who I am, deeper than the external identity of the physical form,
in the awareness of the soul, I connect with the Supreme, the being of light, the one who is eternally pure, forever loving, constantly peaceful, the being of truth. And as I connect with the source, the divine being, the one with all positive attributes, those qualities flow from the divine, not only to me, but to everyone around me, and even beyond, to all the souls who are so desperately in need and are seeking God's love, God's peace, God's compassion, and God's truth. God's light embraces them all, so that each one is touched and experiences God's companionship, protection, and support. Om Shanti. मुझे घर बुलाता है भगवान,
है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू, है सुना तू भटके मन को राह दिखाता है, मैं भी खोया हूँ मुझे घर बुलाता है, भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू। तू मंदिर मिले ना तू गिरजे मिले, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन। रस में है वो सारी मैं निभाता हूँ, इन करोड़ों की तरह मैं सर झुकाता हूँ, भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू। तेरे नाम कहीं तेरे चेहरे कहीं, तुझे पाने की राह कहीं, हर राह चला पर तू ना मिला, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं, सोचे बिन समझे जतन करता ही जाता हूँ, तेरी जिद सर आंखों पर रख कर निभाता हूँ, भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू, है सुना ये पूरी धरती तू चलाता है, मेरी भी सुन ले रज मुझे घर बुलाता है, भगवान है कहाँ रे तू, खुदा है कहाँ रे तू, भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू। अभी के टाइम्स के अनुसार उस हम सबको एक निश्चय चाहिए, एक बल और एक भरोसा चाहिए। And I really feel that we can all really share something very, very powerful by creating thoughts of peace and love
and allowing people to really begin to find the strength within to deal with such a tragic and desperate situation. Ek kadam himmat hamara, hazar kadam madad parmatma khuda ka. To aise samay par hum himmat na hariye. During these times of suffering, it's important to connect with what's true of India. Peace, power, and love. By staying connected to the light within, you will find the strength to come through this. Kaha jata hai, andhyare ke baad ujyara hone ka hi hai. Ye samay bhi pass ho jayega. We need to unite and we need to send positive, loving and peaceful vibrations to everybody. Kripya in kathin samay ke doran vishwas aur sahas banaye rakhe. By staying connected to the light in each one of us, you will find the courage to come through this. Do baat bharatvasiyon mein natural hai. Ek hai dil se seva aur madad ki bhavna aur dusra hai zarurat ke samay par community mein ek do ko saath dete hain. By staying connected to the divine light, you will find the hope that there are better times to come. Aaj ki baatein dekh karke hum sochte hain pata nahi kya honga, parantu ye hame vishwas hai ki aage ka kuch umeedon ka sansar fir se laut ke aayega. Jo bimari ko beet rahe hain unko ko bhi hum yahi kahenge ki hum aapke saath hain, hamari dil ki bhavnaye aapko pahunch rahi hongi aur upar wale ke dwara wo shanti ki shakti bhi आपको मिल रही है इस समय. ओ पालनहारे निर्गुण न्यारे तुमरे बिन हमरा कौन नहीं. हमरी उलझन सुलझाओ भगवन तुमरे बिन हमरा कौन हो नहीं. तुम्ही हमका हो संभाले तुम्ही हमरे रखवाले. तुमरे बिन हमरा कौन हो नहीं. तुमरे बिन भगवन ये जीवन. तुम है ना सवारोगे तो क्या कोई सवारे. हो पालनहारे निर्गुण न्यारे तुमरे बिन हमरा कौन हो नहीं. तुमरे बिन सुख से भक्ति को
शक्ति दो भक्ति को, शक्ति दो जग के जो स्वामी हो, इतनी तो अरज सुनो है पथ में अंधियारे, दे दो वरदान में उजियारे, ओ पालन हारे निर्गुण ओ न्यारे, तुमरे बिन हमरा कौनो नहीं, हमरे उलझन सुलझाओ भगवन, तुमरे बिन हमरा कौनो नहीं, तुमरे बिन हमरा कौनो नहीं, तुमरे बिन हमरा कौनो नहीं। इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले भूल कर भी कोई भूल भोला, इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, हम चले नेक रास्ते पे हमसे, भूल कर भी कोई भूल इतनी शक्ति हमें देन दाता, मन का विश्वास कमजोर होना, दूर मधुबन
फजर तू बहारे, कर दे पावन हर एक मन का कोना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल हो ना। इतनी शक्ति हमें दे न दाता, मन का विश्वास कमजोर हो of the eternal soul, the inner being, radiating light and peace. I connect with God, the incorporeal, the being of light and love, and the power of God's light and love enables me to go beyond. The body is here, but my consciousness flies, and I come to that world of light, which is my original home, the land of liberation, the supreme abode, Paramdham. In God's company, from this space of infinite light, I look down below and I see the whole drama of the world spinning below me. Now it is Kali Yuga, the age of darkness for humanity. But from the space up above, I can see that the world of light, the truth, Satyug, is not far away. From the dark night, you will surely enter the day, the world of light. All I need to do is to keep my connection with God and be able to stay up above so that I can truly observe the scenes of the drama with compassion, with love, and yet also detachment. And in this awareness,
I can send God's light and compassion to everyone in the world. Om Shanti. Yeah.
सबके मन में भारत के प्रति विशेष बहुत बहुत सद्भावना है इस समय, क्योंकि इंग्लैंड की हालत देखते हैं कि बहुत कुछ सुधार हो चुका, परंतु भारत की हालत हर रोज का समाचार बहुत कठिन होता है देखना और सुनना। परंतु साथ साथ ये भी हम जानते हैं, जब बिल्कुल अंधेरी रात होती है उसके पश्चात ही सूर्य उदय होता, तो मुझे लगता है कि आज हम कलयुग की अंतिम घड़ियां देख रहे हैं और परम पिता परमात्मा शिव ज्योति स्वरूप निराकार वो अपना ज्ञान प्रकाश हमें दे रहे हैं ताकि अंधकार से हम रोशनी में जा सके। आप सोचो, जबकि भगवान करुणा का सागर है, रहम दिल है, सत्य स्वरूप है, ज्ञान का सागर, शांति का सागर, पवित्रता का सागर है, वो अपने बच्चों को इस हालत में कैसे देख सकेंगे? तो परमात्मा आज हमें यही इशारा दे रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है हम अब कलयुग की अंतिम घड़ियों को देख रहे हैं और इशारे मिल रहे हैं कि हम सत्युग के लिए अपनी तैयारियां करें। भारत के अंदर ये बहुत अच्छी बात है जो हम विश्व को एक चक्कर के रूप में देखते हैं। सत्युग बीता, त्रेता बीता, द्वापर बीता और हम सब मानेंगे कि अब कलयुग है, परंतु कलयुग के भी बिल्कुल अंतिम घड़ियां अब चल रही है और सत्युग अवश्य ही दिन जरूर आने वाला है। तो आज हमें क्या करना होगा? परमात्मा के द्वारा हम ज्ञान की प्रकाशता लेकर के अपने मन में वो प्रकाश वो रोशनी हम रखें ताकि कोई प्रकार की भी नेगेटिव बातें डिप्रेशन की बातें हमारे मन के अंदर ना आ जाए। कहते हैं कि ये सारा विश्व एक
बहुत बड़ा बेहद का स्टेज है और इस स्टेज पर बेहद के नाटक में हम सब अपना पार्ट बजा रहे हैं। तो अब जो हम सीन देख रहे हैं ड्रामा की, वो मन पसंद नहीं है, क्योंकि अनेक प्रकार के दुख हम देख रहे हैं, किसको बीमारी के दुख, किसको मित्र संबंधियों के जाने के दुख, किसको आर्थिक संकट के दुख, भिन्न भिन्न प्रकार की बातें हम देख रहे हैं। परंतु ये भी हम जानते हैं कि परमात्मा अपने ज्ञान की प्रकाशता द्वारा अवश्य ही नया संसार अथवा सत्यों की दुनिया की तैयारी कर रहे हैं और हम सब उनके संतान, एक ही परम पिता को हम कहेंगे वो मात पिता, तमेव माताश्च पिता हम बालक तेरे। तो जब हम उसके लिए इस तरह से प्रार्थना करते हैं अथवा गीत गायन करते हैं या उनकी महिमा करते हैं, तो मुझे लगता है कि कोई समय हर मनुष्य आत्मा ने उसका वो अनुभव अवश्य किया हुआ है जिसमें उनको प्रैक्टिकल संबंध मात पिता का अनुभव रहा हो। तो अब वो घड़ी है जो हम अपनी बुद्धि को और सब बातों से हटाकर उस एक निराकार ज्योति स्वरूप परमात्मा को याद करें, क्योंकि जब हम परमात्मा को याद करते तो जो सर्वशक्तिवान हमारा पिता है उसके द्वारा हमें हर प्रकार से पूर्ण रीति से शक्ति प्राप्त होती। आज के समय हमें सहन शक्ति की बहुत आवश्यकता है, आज के समय हमें निर्णय शक्ति की बहुत आवश्यकता है, पड़क शक्ति, सहयोग लेने देने की शक्ति, अनेक प्रकार की शक्तियां परमात्मा के द्वारा हम प्राप्त कर सकते। जब पहले हम इस देह से अलग अपने को देही अथवा आत्म स्मृति में आते हैं, तो मैं आत्मा निराकार ज्योति स्वरूप, परम आत्मा निराकार ज्योति स्वरूप, तो हम दोनों का मेल हो सकता। जब तक हम अपने इस देह के अभिमान अथवा इस देह के भान में है, हमारा संबंध परमात्मा के साथ जुट नहीं सकता। आप सोचो, जब इलेक्ट्रिकल वायर होती है उसके ऊपर रबर का इंसुलेशन लगा होता है और इंसुलेशन आप रख लो और सोचो कि इस वायर का कनेक्शन मेंस के साथ हो जाए, कुछ नहीं होगा। परंतु आपको वो इंसुलेशन निकालना पड़ेगा। जब इंसुलेशन निकालेंगे तो फिर वो जो इलेक्ट्रिक वायर है वो मेंस के साथ जुड़ने से वो इलेक्ट्रिसिटी की एनर्जी फ्लो हो सकती। इसी प्रकार से जब तक मैं अपने को देह समझ रही हूँ, स्त्री पुरुष कुछ भी बात हो, तो जब ऐसे कोई बात हम समझते हैं तो फिर हमारा परमात्मा के साथ संबंध जुट नहीं पाता। परंतु जब हम अपने को आत्मा मानते हैं, आत्म स्मृति में, आत्म स्थिति में, तो हमारा संबंध परमात्मा के साथ जुट सकता। तो जब हमें वो शक्ति, वो शांति, वो पवित्रता, वो सत्यता का अनुभव होता, तो हम कहेंगे हाँ, अभी हम समझ रहे हैं कि बेशक अब अंधियारी रात चल रही है, परंतु दिन जरूर आने वाला है। भारत में बहुत करके मैंने देखा है, अपने सब भाई बहनों को ईश्वर का अत्यंत विश्वास रहता है और ये भी उन्हों को जानकारी होती, हम ये शरीर नहीं है, इस देह के अंदर देही मैं आत्मा हूँ। बेशक ज़्यादा जानकारी ना भी हो, परंतु इतनी तो हर एक को जानकारी होती है कि मैं आत्मा हूँ। तो अब जबकि हम इस बात का प्रैक्टिस करेंगे, अभ्यास करेंगे, अनुभव करेंगे, तो हमारा संबंध परमात्मा के साथ जुड़ेगा। तो न सिर्फ मुझे फिर उस घड़ी मन की शांति का अनुभव होगा,
परंतु साथ ही साथ मैं एक निमित्त बनकर अन्य आत्माओं को भी वो शांति का दान दे सकेंगी। आज के समय जबकि हम देखते हैं कि कितनी आत्माओं ने शरीर का त्याग किया है, कई आत्माएं अभी तक परेशान है, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, वेंटिलेटर नहीं मिल रहा, तो शरीर में है परंतु शरीर में होते भी श्वास लेना कठिन है, ऑक्सीजन ही नहीं है। तो कोई प्रकार की भी हालत हो, यदि आज भी हम इस बात का अनुभव करें अथवा अभ्यास करें कि मैं कौन हूँ, मैं हूँ आत्मा, उस परमात्मा की संतान, तो जो हमारा कनेक्शन उस घड़ी परमात्मा के साथ जुटता है, उस घड़ी शांति के सागर की शांति का अनुभव मुझे अवश्य होता, परंतु मेरे द्वारा जिन आत्माओं को आवश्यकता है वो शांति के किरणें उन आत्माओं तक भी जरूर पहुंचती है। कहते हैं कि तीन बातें होती, दवा, दुआ और योग बल। दवा तो जितना तक हो सके हम प्रबंध करते हैं, दुआ तब मिलती है जब हमने अन्य आत्माओं को सुख दिया होता, तो उनके दिल से ऑटोमेटिकली वो दुआ निकलती। और तीसरा है योग बल अथवा परमात्मा की याद की शक्ति। तो हम कईयों को दवा दे सकते हैं परंतु शायद दवा भी नहीं मिल रही हो, परंतु हम अपने दिल से दुआएं तो दे सकते हैं। किसी भी प्रकार की आत्मा होंगी, अवश्य उस आत्मा ने कुछ न कुछ अच्छा कर्म तो अपने जीवन में किया ही होगा, तो हम उस अच्छाई को देख करके दिल से दुआएं भी देते हैं। और साथ साथ योग का बल अथवा योग की शक्ति, जितना हम आत्मा परमात्मा के साथ संबंध रखते हैं उतना फिर मुझे भी उसकी प्राप्ति होती, परंतु साथ ही साथ हम निमित्त बन करके अन्य आत्माओं को भी वो शांति का अनुभव करा सकते। मुझे बिल्कुल पता है कि ऑक्सीजन ना भी मिल रहा हो, परंतु यदि आप आत्मा को एक सेकंड परमात्मा के सामने लाकर उस आत्मा को शांति की शक्ति का दान देंगे, उसका श्वास भी सहज चलने लगेगा। परंतु मुझे अपने मन में बिल्कुल विश्वास रखना होगा, तीन बातों का विश्वास आवश्यक है। एक, मैं कौन हूं? मैं हूं ज्योति स्वरूप आत्मा। बिल्कुल यहां ब्रुकुटी के बीच में जो आप चित्र में ज्योति स्वरूप देख रहे हैं, ये चित्र आत्मा का भी चित्र है परंतु ये परमात्मा का भी चित्र है। तो पहले तो खुद को हम आत्मा माने, विश्वास रखे कि मैं ये देह नहीं हूं, मैं हूं आत्मा, तो इस देह से हम डिटैच हो सकेंगे। दूसरा, हम विश्वास रखें कि अनेक आत्माएं हैं, अनेक देव आत्माएं हैं, कितनी भी आत्माएं हो, महान आत्मा पुरुष, बहुत ऊंचा पुरुष आत्मा हो, कोई साधु संत हो, किसी भी प्रकार से पुण्य आत्मा हो, धर्म आत्मा हो, परंतु परम आत्मा एक, सर्व आत्माओं में सुप्रीम। जब हम परम शब्द कहते हैं, सुप्रीम कहते हैं, उसमें दो तीन नहीं हो सकते हैं, एक। तो जब हम परमात्मा में भी विश्वास रखते हैं, परमात्मा की वो हमें मदद मिलती। और तीसरा, आज के समय थोड़ा मुश्किल लगता, परंतु ये हम विश्वास रखें कि जो घड़ी पास हो रही है हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, और इस समय, ये समय भी कल्याण के लिए आया है, बहुत कुछ हमें और आगे का शिक्षा देने के लिए ये समय आया है।
परंतु यदि हम उस निराकार परमात्मा ज्योति स्वरूप को पहचाने और उसको याद करें तो सचमुच आज हमें भी वो अनुभव होगा कि वो कैसे कल्याणकारी है। और जिन आत्माओं को आज हम याद कर रहे हैं उन्हों को भी ज़रूर परमात्मा के कल्याण की भावना के किरणें अवश्य ही पहुंच रही होंगी। और सबसे श्रेष्ठ सेवा अभी हम क्या कर सकते, जो कुछ आप लोग और कर भी रहे हो और भी करते रहेंगे, तन से धन से भोजन बनाकर खिलाने से कई प्रकार की सेवाएं चालू है, परंतु सबसे श्रेष्ठ सेवा है कि हम मन के द्वारा परमात्मा की याद की शक्ति का योगदान देवे। परमानंद का अनुभव करें।
We know that the rays of love and peace and compassion of the One above are shining over you. This time too, we pass. तो अपने मन को आप बिल्कुल उस परमात्मा की प्रेम में लगन में ऐसे आप मजबूत रखें ताकि उस आत्मा जहाँ पर भी हो, चाहे इस जहान में हो, चाहे उन्होंने शरीर छोड़ा हो, परंतु वो हमारी प्रेम की भावना और परमात्मा की प्रकाश अवश्य है उन आत्माओं तक भी पहुँचेंगी ज़रूर।